हेलो अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे, खुश होंगे। ये देखिए गाइस, हमारे पेट में ये दो मूत्र की, ये देखिए। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। ये पता नहीं कैसे उतर गई, ये देखिए। बाकी सबकी है, बस एक ही उतरी है, देखिए। चले अब इनको छोड़ देते हैं। ये देखिए मुर्गी अंडों पे बैठ के, इसको भी उठाते हैं भाई। ये देखिए, ये देखिए इधर आ गया। ये देखिए पूरी धूम उतर गई इसकी। ये रोटी वगैरह डाली थी मैंने, वो खा रहे हैं। थोड़ी सी और डाल देते हैं। ये देखिए फिर पता नहीं कहाँ भागी जा रहा है। ये देखिए मुर्गे इनके कबूतरों के केज में चले गए। इनके अंडे वगैरह ना तोड़ दे। इसको भी बंद ही कर देते। ये देखिए, इसको भी दोबारा अंडों में बिठा देते हैं। अभी भूख लगी है इसको। ये देखिए गाइस, हम मोरों के अंडे लेके आए हैं और इस मुर्गी के नीचे रखेंगे हम। ऐसे तो नहीं होता है। ये देखिए, एक ये देखिए। एक ये टूट गया, ये देखिए। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है।
ये तो ख़राब हो गया ये देख। आज पता नहीं क्यों मार रही है हमें। इसके नीचे कर देते हैं। ये देख, पहले भी इसके नीचे काफ़ी ज़्यादा अंडे पड़े हैं। मुर्गियों को भी खोल देते हैं। इनको भी खोल देते हैं। इनको भी खोल ही देते हैं। तो उससे दाना वगैरह डाल देते हैं। कबूतर ने शुरू कर दिया खाना, बाकी इधर खा नहीं रहे। ये मुर्गी भी उठ गई। ये दाना वगैरह खा के ना दोबारा बैठ जाएगी ऊपर। ये देख, हमारे तोते भी आन के बैठ चुके हैं। ये देख, ये सारी मिट्टी खुश्क हो चुकी है। अब उठा के देखते हैं मुर्गी को बैठती कि नहीं। कबूतरों के साथ लड़ाई तो नहीं करती। ये देख, इसको इस पिंजरे में डाल देता हूँ। ये देख, कबूतर मार रहा है इसको। इसके ये 3 अंडे भी रख देता हूँ। ये देखिए कैसे मारा। ये देखिए 3 ही अंडे, तीनों अंडे रख दिए मैंने। मुझे लगता है बैठ जाएगी। ये देखिए, बैठ गई है। देखिए फौरन बैठ गई अंडे देख के। ये देखिए, ये भी अंडों पे बैठी हुई है। इसको बाहर छोड़ देते हैं। ये देखिए, इसको बाहर छोड़ देते हैं। वो ये देखिए, मुर्गी बैठ गई सारे अंडों। इसके नीचे ये सारे अंडे रखेंगे हम। ये देखिए, ये अंडे अब इस मुर्गी के नीचे रखेंगे। ये देखिए, आराम से बैठी हुई है। देखिए,
ये देखें, मुझे लगता है ये लड़ाई करेंगे दोनों। ये देखें, मुर्गी को इधर बैठा देते हैं हम। ये देख, फिर लड़ाई करने की कोशिश करेंगे। वो देख, फिर उसने अटैक किया। देख, ये वाले अंडे इधर ही रख देते हैं, इधर ही मुर्गी को बैठा देंगे। ये देख, ये देखे अंडे वगैरह रख दिए मैंने, 11 अंडे रखे। ये देखे, आप इस वजह पिंजरे में उठा देंगे हम, वरना ये मुर्गी कबूतरों को मार देगी। ये देख, ये तोते हमारे ऊपर ही बैठे हुए। ये देखे अभी, उनको ये रोटी वगैरह डाल देता। हम इधर मिट्टी में खेलना शुरू कर दिया। ये देखिए, इनको भी खोल देते हैं। इस वाली मुर्गी को भी खोल देते हैं। ये देखिए, सारे ही आ गए। ये देख, ये देखिए, अब देखते हैं बैठती है कि नहीं। मुझे लग रहा है बैठ जाएगी इधर ही। देखा, बैठ गई है। इसकी तो एक आंख भी खराब हो गई है। देखिए, देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। इन मुर्गियों को भी खोल देता है पहले। ये देख, इसके साथ ये हमारी मुर्गी भी कुर्क हो गई है। देख, ये देखिए, अंडों में बैठी हुई है। ये देख, ये अंडे उठा लेते हैं। ये देखिए, अभी तक बैठी हुई है। इनको भी खोल देते। ये देख, इसने अपना अंडा ही तोड़ दिया। देख, ऐसे तो नहीं होता है। इसका अंडा भी ठीक है। ये देख, ये भी उठा लेते हैं।
इन चूज़ों को अभी पिंजरे में डाल देते हैं, इधर बंद कर देते हैं इनको। इंशाल्लाह ये ठीक हो जाएंगे। ये देखो, इसको भी इधर ही बंद कर देता हूँ। ये देखिए अभी तक नहीं उठी। ये देखिए मैंने निकाल दिया बाहर। ये देखिए ये देखिए हमारे पैरट बोलने लगे यार। ये देखिए इधर बैठे हुए हैं। ये देखिए इधर रोटी भगोई थी मैंने। ये इधर डाल देता हूँ इनको। ये देखिए इसके अंदर ही खाना शुरू कर दिए थे। पहले पानी गिरा देता हूँ। अब ये रोटी डाल देता हूँ। खाना स्टार्ट कर दिए देखिए। ये एक चूज़े ने अपनी पट्टी सारी उतार ली है देखिए। वो देखे एक नीचे उड़ गई है देखो। हमने आज कबूतरों को बाहर छोड़ा। ये देखिए यार, ये देखिए इनको बुलाया खुद ही आ गई है। अभी तक इनके बच्चे वगैरह नहीं निकले। ये देखिए अभी अंडे ही पड़ रहे हैं। ये देखिए दो। ये देखिए ये देखिए अब तो उससे दाना वगैरह भी डाल देते हैं उनको। ये देखिए इधर रख के डाल देता हूँ। खाना शुरू कर दिया देखो। तो उसे इधर भी डाल देता हूँ, मुर्गे भी खा लेंगे। ये देखिए फिर अंदर जाने की कोशिश कर रही है देखिए। ये अंडे वगैरह रखता हूँ, देखते दोबारा बैठते कि नहीं अंडों पे। ये तीसरा अंडा भी रख देता हूँ। ये देखा बाजरा खाना शुरू कर दिया। ये देखा बैठा के शुरू, देखते बैठते कि नहीं अंडों में। मुझे लगता है बैठ जाएगी। ये बैठ गई है देखे, फौरन बैठ गई है देखे सारे अंडों।
ये रोटी छोड़ दी इन खानी, ये दाना खाई जा रही है। ये भी अपने पिंजरे में जाने की कोशिश कर रही है। देख इनका पिंजरा भी खोल दिया। देख ये भी अंदर चले जाएंगे। देख ये चल गया, ये भी चल गया। अब खुद ही अंडों पे बैठ जाएंगे। ये अभी तक उठी है। देख तो दाना वगैरह खाओ जाओ। दाना तो बिल्कुल ख़त्म कर दिया मैं, और डाल देता हूँ। ये बाकी के भी इधर डाल देता हूँ। ये देख इसने ज़मीन से खाना शुरू कर दिया इस तोते ने। ये देख ये देखे गाइस, हमारे रिचकोड ने ना आज अंडा दे दिए। देख ये परा अंडा ये दिया भी इसमें। ये बाकी के अंडे उठा लेते हैं इधर। इनको भी छोड़ देते हैं। इनके अंडे भी उठा लेते हैं। एक वो भी बड़ा अंडा। एक इधर भी बड़ा अंडा है। ये देखे फिर उधर जाके बैठ गई। ये देख ये देख अंडा निकालने की कोशिश करते हैं हम। ये देख ये आ गया। देख काफी बड़ा अंडा। ये देख ये दाना वगैरह डाला था मैं इनको, वही खा रही है। देख ये गेट बंद कर देते हैं। और फिर काफ़ी ज़्यादा अंडे इकट्ठे हो गए हमारे पास। ये देख ये देख अब तो पैरट को पानी वगैरह डाल दे तुम।
अभी तक दोबारा अंडे नहीं दिए ना। ये। हमारे कबूतरों को पहले सारे अंडे खराब हो गए थे। ये देखो। सारे रैबिट खाई जा रहे हैं। इसमें भी डाल देते हैं थोड़ा सा। इधर रख देता हूँ। इधर आन के बैठा ये देख। अब पकड़ने की कोशिश करते हैं इसको। हाथ तो जा नहीं रहा उधर। इधर तो सीढ़ी लगानी पड़ेगी। ये देखिए सीढ़ी लगा ली मैंने। अब इसको जाके पकड़ते हैं। ये देखिए इधर मैं मोबाइल पे आगे बैठ गया, वो उठ के चल गया वो। ये देखे बैठ, ये पकड़ा गया यार। ये देखा पकड़ भी लिया हमने। ये देखा पकड़ भी लिया हमने। देखिए फिर उठ गया। ये देख वो जाके बैठ गया। अब इधर से कैसे उतारे इसको। वो गिर गया। ये देख ये फिर इधर ही आन के बैठ गया। देख ये देखे नीचे। ये देख अब इसको फिर तरीके से पकड़ना पड़ेगा। ये देख अब ना उठना। ये देख इनको मैंने बाहर छोड़ा। ये देख बाकी की मुर्गी ये देख इधर घूम फिर रही है। देख
फिर मैंने इसको इधर ही बिठा दिया कि आज़ाद हो जाइए। ये देख, ये नार खा लो। ये देख, ये देखे वापस आ गए। अब इनके अंडे वगैरह उठा लेते। ये देख, ये क्या पर है? ये देखे मुर्गा कहाँ बैठा। ये देखो, ये भी भरे अंडे, ये भी उठा लेते हैं। ये देखिए, अब मुर्गी भी चली गई अंदर। इसके नीचे 2-3 अंडे, ये देखिए। वो देख, अब सबको डाल देते। ये देख, पहले ये अंडे उठा लेते इधर। ये देख, इधर भी 2 पर हैं। ये देख, पहले अपने पैरेट को डाल देते पानी। ये देखिए, इधर रख दिया मैंने। ये देखिए, पीने आ गया पानी। अपने कबूतरों को भी डाल देते। ये देखिए, अंडों पे बैठा हुआ है। ये वाला इनको डाल देते पानी। ये देख, ये एक रैबिट को डाल देते हैं। ये देखे, सारे गिरा दिए उन्होंने पानी। ये देख, इन चूज़ों को बाहर निकाल देते हैं। ये बाहर आन के पानी पी रहे हैं। ये मुर्गी सारी इधर ही आ गई है। ये देखे, रात की रोटी भगोई थी मैंने, ये डाल देते इनको।
ये देखिए पिंजरे में आन के पानी पीना शुरू हो गया है। इसने अपने पाँव भी पानी में डाल दिए थे। ये देखिए ये डाल देते इनको। ये देखिए खाने आ गए सारे। ये देखिए एक इसके अंदर ऊपर है। एक मुर्गी बाहर अंडा देती है, एक अंदर रहती है। ये देखिए इसके अंदर भी काफ़ी ज़्यादा पड़े अंडे। ये देखिए ये सारे उठा लिए मैं। ये इनको भी खोल देता भाई। ये रोटी भिगो के रखी थी मैंने, ये अब डाल देते हैं इनको। ये रह गया, इनको भी खोल देते हैं। ये देख इनको लादा डाल देते हैं मुर्गियों को। ये देख। इसमें तो रैबिट ही खाई जा रही है। देख इस केज में भी एक अंडा पड़ा है, ये भी उठा लेते हैं। ये देख ये पानी ठंडा करने के लिए बर्फ़ डाली है, देखे मैंने, ताकि पानी ठंडा हो जाए। इस मुर्गे ने डरा के वो कहाँ भेजी है मुर्गी। ये देखे ये देखे सारी वो देख, एक ने बाहर छलांग लगा दी। ये देखे एक बाहर चल गई मुर्गी। ये देख ये देखे पकड़ लाया हूँ मैं इसको। देखे कैसे सांस चढ़ा है इसको। ये देखे पानी पीने लगी है। तोतों को भी नया दाना डाल देते हैं। इधर मुझे मुर्गियों को डाल देते हैं। ये देखें इनके लिए नया दाना ले आया मैं, ये डाल दिया मैं। ये रैबिट का पता
बच्चा पता नहीं कैसे अंदर चल गया है। इसको बाहर निकाल देते, ये फिर अंदर ही जाए जा रही है। ये लो ठंडा पानी पियो। ये पता नहीं क्या खाई जा रहे हैं अंदर से। ये देखो। इन तो तक भी थोड़ा दाना डाल देता हूँ। ये देखो।